चमकादार परी में मुंडा में देखो बातां भरू देखो चमकादार भरू मुंडा में चमकादार पूरा मुंडा मारी जो मैं था बाहर में मारा पड़ी कच्ची देखी पर ये के बालों पूरा लंबा मुंह साउंड पे पकड़ा जा मैं चमकादार घर ले लेगा ना बात हल्ला भी नहीं होने घर ले लेगा हल्ला भी नहीं आटी ले ली वाने अबे नीचे थोड़े आ गया वो सड़ी ले चमकादर हिलने लिया था बड़ा पाई हिलने की थी हिलने कटदार है यही जागा वो होके गिर देता है भाई क्यों वो पर डारी का पूरी लंबा हां आखिरी वाले गिर तो भाई आटी ले लिया आयो ये ये खाबारू काम करे आखड़ी वाणी कैसे होते नीचे आवे